आर स्क्वायर्ड, व्हाट बेटा आर स्क्वायर्ड, सो आर स्क्वायर्ड ये भी आपका मेजरिंग रिस्क है, मेजरिंग रिस्क इन म्यूचुअल फंड. सो आर स्क्वायर्ड मेजर्स व्हाट द कोरिलेशन बिटवीन व्हाट बेटा बीटा एंड इट्स बेंचमार्क इंडेक्स. व्हाट आर स्क्वायर्ड मेजर्स द कोरिलेशन बिटवीन बीटा एंड इट्स बेंचमार्क इंडेक्स. बीटा के बारे में लास्ट लेक्चर में बताया मैंने. एंड द बीटा ऑफ अ फंड, व्हाट द बीटा ऑफ अ फंड हैज टू बी सीन अलोंग विद आर स्क्वायर्ड, व्हाट बेटा आर स्क्वायर्ड फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, फॉर व्हाट बेटा बेटर अंडरस्टैंडिंग. सो रिमेंबर इट एवरीवन, द बीटा ऑफ अ फंड हैज टू बी सीन, द बीटा ऑफ अ फंड हैज टू बी सीन अलोंग विद आर स्क्वायर्ड. सिर्फ बीटा वैल्यू से नहीं चलेगा, आर स्क्वायर्ड वैल्यू भी देखना. So the beta of a fund has to be seen along with what? This is very important. Along with what? R squared value. Along with what beta? This point. Along with R squared. Remember it. Along with R squared for what? Better understanding the risk of the fund. For what? Better understanding the risk of the fund. It means how much reliable beta value is. What? How much reliable beta value is? Reliability of beta is what? How much reliable beta value is represented by R squared value? So R squared, R squared value represent what? वो आपको represent करेगा कि इस पे rely करना है कि नहीं. Means how much reliable beta value is? That can be represented by what? R squared value. So this point you have to remember at this point. How much reliable the beta value is, what? How much reliability means reliable beta value is represented by what? R squared value, right? So remember it always that reliability of beta value is represented by R squared value. So we can say that how much reliable beta value is represented by R squared. So sir, beta pe depend mat rehna. R squared पे भी डिपेंड रहना है आपको. R squared value के बेस पे आप रिलायबिलिटी मेजर कर सकते हो बीटा वैल्यू की. देन यू कैन टेक योर डिसीजन, राइट? जो भी आपका इन्वेस्टमेंट डिसीजन है यू कैन इजीली टेक इट, राइट? है स्मार्टली टेक इट मींस स्मार्ट डिसीजन, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल इन्वेस्टिंग. सो R squared value, रिमेंबर इट, R squared value ranges between what beta? 0 and 1. R squared value ranges between 0 and 1. And if R squared value is 0, that shows no correlation. No correlation. Right? And if R squared value is 1, it represents what? Full correlation. Full correlation, which is better. Where you can rely on the beta value also. So remember it. R squared, what? It represents what? How much reliable beta value is. That is very important. This point is very important. Remember it. Which point? This one. How much reliable the beta value is. See. How much reliable the beta value is. Right? So, this point you have to remember it. That how much reliable the beta value is represented by R squared value. Okay? Reliability of beta value is represented by R squared value. Clear? And it shows what correlation between beta and its benchmark index. Benchmark index so important hai, normal si baat hai, right? So it measures the correlation between what? Beta and its benchmark index. Or sir, beta se aap apna investing decision mat lo. Okay? Beta of, jo bhi beta hai, beta of a fund has to be seen along with R squared value. For better understanding of the risk of the fund, right? So how much reliable beta value is represented by R squared value? So R squared is important na beta, kyunki wo reliability aapko indicate karega ki reliable kitna hai ye beta value kitna reliable hai. Matlab accordingly you can take your investment decision. That's it. And R squared value ranges between what? 0 and 1, where 0 represents no correlation. But one represents better correlation, means full correlation, which is better. Okay, so ये point जितने भी है इसमें सब important point है, याद रखना. ये सारे याद रहने चाहिए आपको, mind में एकदम fit होना चाहिए. Now if a fund beta, what
if a fund's beta value has an R, if a fund's beta has an R squared value, अगर fund के beta के R squared value वो 0.721 है. 0.721 मतलब क्या है, 0.7 से ऊपर, that is 0.80, 0.85, 0.90 या फिर 0. जो भी है, ऐसा कुछ नहीं, 0.95, 0.96, like that, ठीक है, करेक्ट. तो 0.75 से ऊपर, राइट है, 0.7521, 0.07, 0.7677, 80 means 80, 81, 82, like that. So if a fund has an, if a fund beta, जब fund beta का आपने R squared value निकाला, वो value आपका 0.7521 है, कहीं कहीं आपको क्या मिलेगा, 0.821 मिलेगा, 0.8 से ज्यादा, ठीक है. बट नॉर्मली याद रखो 0.721 है, तो उसमें 0.8, 0.9, 0. ठीक है, इसे कवर रहेगा टिल 1 तक. तो इफ अ फंड बीटा हैज एन आर स्क्वायर्ड वैल्यू, आपने उस बीटा का आर स्क्वायर्ड वैल्यू निकाला, दैट इज 0.7521 अगर है, सो द बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड. तो उस फंड के बीटा को आप ट्रस्ट कर सकते हो, भरोसा कर सकते हो, आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, रिस्क ले सकते हो. सो द बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड. इफ अ फंड बीटा हैज एन आर स्क्वायर्ड, आर स्क्वायर्ड वैल्यू दैट इज व्हाट, बिटवीन 0.721, राइट है. अभी मैंने बोला फंड का जो बीटा है उसका आर स्क्वायर्ड वैल्यू 0.85 है, 0.85, तो आप ट्रस्ट कर सकते हो क्या? यस, वेरी गुड, शाबाश बेटा, यस यू कैन ट्रस्ट इट. सो द बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड. यू कैन इन्वेस्ट इन सच फंड्स यार, ओके, याद रखना. बट अगर लेस देन हुआ, 0.75 से कम हुआ, मींस if r squared value that is less than 0.75, to bhai trust nahi kar sakta. So beta is not particularly useful. So beta particularly useful nahi hoga, then it indicates the beta is not particularly useful. Why? Because the fund is being compared against an inappropriate benchmark index. Barabar inappropriate benchmark index aa gaya yaar bhai. Agar value r squared value, yaad rakhna uska r squared value क्या है बेटा, 0.75 से नीचे आ गया, और सम आपको बुक्स में 0.80 के नीचे मिलेगा, बराबर है, तो वहां क्या बेटा, बीटा इज नॉट पर्टिकुलरली यूजफुल, मतलब वो किधर पर्टिकुलरली यूजफुल नहीं है, मींस व्हाट, बिकॉज द फंड इज बीइंग कंपेयर्ड अगेंस्ट एन इनअप्रोप्रिएट बेंचमार्क इंडेक्स. इट मींस दिस फंड विल नॉट गिव रिटर्न सिमिलर टू देयर बेंचमार्क इंडेक्स. मतलब ये फंड आपको जो बेंचमार्क इंडेक्स है, बराबर, जो बेंचमार्क इंडेक्स है, इंडेक्स तो मेरा ना भाई, उसके बेसिस पे ही मालूम पड़ता है ना कितना परफॉर्म कर रहा है आपका फंड, ठीक है. सो दिस फंड विल नॉट गिव रिटर्न सिमिलर टू देयर बेंचमार्क इंडेक्स. तो आर स्क्वायर्ड वैल्यू देखो कितना इंपॉर्टेंट है डिसीजन मेकिंग के लिए. तो दैट इज व्हाई आर स्क्वायर्ड वैल्यू इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसका देखो आर स्क्वायर्ड वैल्यू कितना है, बराबर है, मालूम पड़ा. अगर उस फंड के बीटा का आर स्क्वायर्ड वैल्यू 0.75 से कम हो गया, तो भरोसा करने लायक नहीं है, राइट है, द बीटा इज नॉट पर्टिकुलरली यूजफुल, ठीक है. 0.74 है, 0.73 है, 0.70 है, 0.60 है, तो भाई रिस्क नहीं लेने का. इट मींस व्हाट द बीटा इज नॉट पर्टिकुलरली यूजफुल बिकॉज द फंड इज बीइंग कंपेयर्ड अगेंस्ट एन इनअप्रोप्रिएट बेंचमार्क इंडेक्स. सो दिस फंड विल नॉट गिव रिटर्न्स सिमिलर टू देयर बेंचमार्क इंडेक्स. तो मत जाओ, रिस्क मत लो, सब एनालिसिस करना पड़ता है भाई, ऐसे नहीं, राइट, याद रखना. नाउ व्हाट इज गिवन, द लोअर द आर स्क्वायर्ड, व्हाट बेटा, द लोअर द आर स्क्वायर्ड. अभी आर स्क्वायर्ड वैल्यू जितना लोअर रहेगा ना बेटा, उतना आप भरोसा नहीं कर सकते, राइट है. द लोअर द आर स्क्वायर्ड वैल्यू, द लेस रिलायबल द बीटा. तो बीटा लेस रिलायबल होगा, मतलब उसमें बहुत ज्यादा रिस्क है, बराबर है. तो एब्स्टेन your funds from investing in such funds, right? Abstain from investing wo funda follow karne ka, theek hai. Aise case mein agar lower the r squared hai, r squared value is lower, to kya beta, the less reliable is the beta and vice versa. Vice versa matlab just opposite hota hai, theek hai. To yaad rakhna, the lower the r squared, the less reliable is the beta. Okay, now what is given, R squared of an index fund investing in same securities and in the same weightage
एज द इंडेक्स विल बी वन. ये तो पॉइंट याद रखने के लिए आपको कि आर स्क्वायर्ड ऑफ एन इंडेक्स फंड, जो आर स्क्वायर्ड है इंडेक्स फंड का, इन्वेस्टिंग इन सेम सिक्योरिटीज, व्हाट आर स्क्वायर्ड ऑफ एन इंडेक्स फंड, आर स्क्वायर्ड ऑफ एन इंडेक्स फंड इन्वेस्टिंग इन सेम सिक्योरिटीज एंड इन द सेम वेटेज, सेम सिक्योरिटीज एंड इन द सेम वेटेज एज द इंडेक्स, सेम वेटेज एज द इंडेक्स विल बी वन. याद रखो इसको, ये सिर्फ आपको रिमेंबर रखना है कि अगर द आर स्क्वायर्ड ऑफ एन इंडेक्स फंड, व्हाट बेटा आर स्क्वायर्ड ऑफ एन इंडेक्स फंड इन्वेस्टिंग इन सेम सिक्योरिटीज एंड इन द सेम वेटेज, वेटेज भी सेम रहेगा एज द इंडेक्स, तो वो तो वन ही होगा ना, इक्वल हो जाएगा ना, रेशियो इक्वल हो जाएगा तो वन ही आना, दैट्स इट. तो याद रखना बेटा, इफ फंड बीटा हैज एन आर स्क्वायर्ड वैल्यू दैट इज बिटवीन 0.75 to 1, तो बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड. ठीक है, मतलब 0.80, 0.82, 0.85, 0.90, लाइक दैट, द बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड. And if R squared value is less than 0.75, then it indicates the beta is not particularly useful. It means what? Fund is being compared against an inappropriate benchmark index. And this fund will not give what will not give returns similar to their benchmark index. So these points you all have to remember it. Ye hai R squared value. So remember it, everyone. R squared value. क्या रिप्रेजेंट करता है, हाउ मच रिलायबल द बीटा वैल्यू इज, हाउ मच रिलायबल द बीटा, राइट, बीटा वैल्यू कितना रिलायबल है, बीटा कितना रिलायबल है, दैट कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय व्हाट, दैट कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय आर स्क्वायर्ड वैल्यू, राइट. सो हाउ मच रिलायबल बीटा वैल्यू इज रिप्रेजेंटेड बाय आर स्क्वायर्ड वैल्यू. तो इसलिए आर स्क्वायर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, बराबर है कि नहीं. फंड के बीटा को आप कभी भी आर स्क्वायर्ड वैल्यू से, बराबर है, उसका आर स्क्वायर्ड वैल्यू निकालो, उसके बेसिस पे आप अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन लो. अगर फंड के बीटा का आर स्क्वायर्ड वैल्यू 0.7521 है, मतलब 0.80, 0.85, तो आप उस बीटा, मतलब द बीटा ऑफ दैट फंड, तो बीटा ऑफ दैट फंड शुड बी ट्रस्टेड, बराबर, तो उसमें आप रिस्क ले सकते हो, उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो, बराबर है. बट अगर आर स्क्वायर्ड वैल्यू कम रहेगा तो वो पर्टिकुलरली यूजफुल नहीं है, वो कंपेयर्ड हो रहा है against an inappropriate benchmark index, to wo fund, maybe this fund will not give returns similar to their benchmark index. Barabar hai? That is why we can say that, kya beta, kya bolte hum log, isliye to bolte na beta, ki how much reliable beta value, how much reliable beta value is represented by R squared value. Remember this, this word is very, this sentence is very important. How much reliable the beta value is, how much reliable the beta value, कितना reliability आप, कितना reliable हो सकते हो उस value पे, beta value पे, वो आपको R squared बताए, right? So how much reliable beta value is represented by R squared value, ये जो sentence है वो mind में एकदम fit हो जाना चाहिए आपके, fit, समझ गया क्या, R squared value का ये जो sentence है वो आपके mind में एकदम fit होना चाहिए कि how much reliable beta value is, what, how much reliable beta value is represented by R squared value, simple, ठीक है. और याद रखना R squared value अगर 0.75 to 1 है, like 0.80, 0.82, 0.83, तो the beta of that fund should be trusted, remember it, okay. See, now the topic is what, point is what, types of investment risk. अब investment risk में there are so many investment risk, बराबर है, उसमें सम पॉइंट्स देखो क्या दिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, बिजनेस रिस्क है, क्रेडिट रिस्क है, कैपिटल रिस्क है, स्कीम रिस्क है, मार्केट रिस्क है जो बीटा से आप इंडिकेट करते हो, इन्फ्लेशन रिस्क है, पॉलिटिकल रिस्क है, बराबर है. सम ऑफ द इंपॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट रिस्क आर देयर, राइट है, बिजनेस रिस्क, क्रेडिट रिस्क, कैपिटल रिस्क, स्कीम रिस्क, इन्फ्लेशन रिस्क, पॉलिटिकल रिस्क, मार्केट रिस्क, राइट है. तो ये इन्वेस्टमेंट रिस्क है जिसको वन बाय वन देखते हैं हम लोग. See, first one, the first point is what, business risk. Now, what is business risk? Bhai, it refers to possibility of a stock issuer, jo business hai, bankrupt ho gaya, or facing heavy losses. Ab heavy losses hoga to bankrupt hona hi hai in future, in near future bankrupt ho hi jayega bhai, right? To isse kya hoga? Business risk hoga na? Business risk hai, aur finally isse investors ko hi loss hai. Barabar hai? तो बिजनेस रिस्क है सबसे पहला. इन्वेस्टमेंट रिस्क में देखो पॉइंट ही है आपका क्या,
सब इंटरलिंक्ड पॉइंट है बेटा। क्या पॉइंट है आपका? टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट रिस्क। अब इन्वेस्टमेंट रिस्क में भाई, अब बिजनेस रिस्क होगा तो इन्वेस्टमेंट रिस्क होना ही है, कॉमन सी बात, ठीक है। स्टॉक इश्यूअर बैंकक्रप्ट हो गया, हैवी लॉसेस फेस कर रहा है, तो फाइनली इन्वेस्टर को ही लॉस होने वाला, सो ये बिजनेस रिस्क है बेटा, राइट। सेकेंडली व्हाट, क्रेडिट रिस्क। अब क्रेडिट रिस्क आप सब जानते हो, क्रेडिट रिस्क क्या बेटा, इट रेफर्स टू अ सिचुएशन व्हेन द इश्यूअर ऑफ अ स्टॉक, व्हेन द इश्यूअर ऑफ अ स्टॉक इज अनेबल टू मेक अ टाइमली पेमेंट ऑफ व्हाट, इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल अमाउंट, इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल अमाउंट टू द इन्वेस्टर, जिसने इन्वेस्ट किया है, बराबर है, मतलब बड़ा उसका पैसा वो टाइम पे नहीं दे पा रहा है, इंटरेस्ट नहीं दे पा रहा है, प्रिंसिपल नहीं दे पा रहा है। फ्रैंकलिन का आपने सुना ही होगा अभी, अर्लियर इशू, राइट है। तो भाई इट रेफर्स टू अ सिचुएशन व्हेन द इश्यूअर ऑफ अ स्टॉक इज अनेबल टू मेक अ टाइमली पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट एंड प्रिंसिपल टू द इन्वेस्टर। तो हो गया ना क्रेडिट रिस्क, भाई पैसा अपने को मिल ही नहीं रहा है, जो इन्वेस्टमेंट किया है उसका इंटरेस्ट, इंटरेस्ट तो मिल ही नहीं रहा है, प्रिंसिपल की तो बात ही छोड़ दो, इंटरेस्ट नहीं दे रहा तो प्रिंसिपल क्या देगा, ठीक है। सो वहां क्रेडिट रिस्क आ रहा है। इट रेफर्स टू अ सिचुएशन व्हेन द इश्यूअर ऑफ अ स्टॉक, मतलब जो भी बिजनेस है या जो भी जिसको भी आपने पैसा दिया है, वो आपको टाइमली पेमेंट नहीं कर पा रहा है, रिटर्न्स का, इंटरेस्ट का, बराबर, एंड प्रिंसिपल, जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, राइट। तो उधर क्या हो जाएगा, क्रेडिट रिस्क होगा, है कि नहीं, मालूम पड़ा। और एक क्रेडिट रिस्क आपको पता है बैंक्स को बहुत ज्यादा फेस करना पड़ता है, और इन्वेस्टर तो फेस करते ही है भाई, अगर ऐसा हुआ तो बिजनेस कोई डिफॉल्ट करेगा तो होना ही, करेक्ट। सो दिस इज व्हाट क्रेडिट रिस्क। कैपिटल रिस्क, क्या पॉइंट है, कैपिटल रिस्क, थर्ड वाला। तो अगर इन्वेस्टर अपना मनी लूज कर देता है, बराबर, जिस पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट किया है वो पोर्टफोलियो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, उसका मनी लूज हो गया, तो उधर क्या हो गया, कैपिटल रिस्क ना, बिकॉज उसका कैपिटल का लॉस हो गया ना बेटा, सो दैट इज व्हाट कैपिटल रिस्क। सो इफ इन्वेस्टर लूज द मनी इन्वेस्टेड इन पोर्टफोलियो, देन इट इज कॉल्ड व्हाट, लॉस ऑफ कैपिटल। लॉस ऑफ कैपिटल हुआ तो कैपिटल रिस्क ही बोलोगे, है कि नहीं। सो इफ इन्वेस्टर lose the money invested in the portfolio, then it is called what beta, loss of capital, and which is we called as capital risk. Now scheme risk, fourth point is what, scheme risk. Now it depends upon nature and feature of a scheme. Are bhai nature or feature ka isse scheme ka, it depends on what, nature and feature of scheme. Bhai abhi equity hai, equity related scheme are more risky than the debt scheme. तो ये भी एक रिस्क ही है ना बेटा, स्कीम रिस्क, मतलब स्कीम में कौन सा स्कीम में ज्यादा रिस्क होगा, नॉर्मल सी बात है, इक्विटी रिलेटेड जितने भी स्कीम्स होगी उसमें रिस्क ज्यादा होगा एज कंपेयर टू डेट स्कीम, दैट इज व्हाट स्कीम रिस्क। सिंपल, इट डिपेंड्स अपॉन व्हाट, नेचर एंड फीचर ऑफ अ स्कीम। सो दैट इज व्हाई वी कैन से दैट व्हाट, इक्विटी रिलेटेड स्कीम्स आर मोर रिस्की देन द डेट स्कीम। ओके, मार्केट रिस्क। नाउ मार्केट रिस्क इज व्हाट, मार्केट रिस्क बता ना बेटा, ठीक है। इट रेफर्स टू द रिस्क दैट अफेक्ट्स द एंटायर कंट्री। मार्केट रिस्क क्या करता है, एंटायर कंट्री को अफेक्ट करता है, और अ पर्टिकुलर रीजन और अ सर्टेन इंडस्ट्री। सो इट रेफर्स टू द रिस्क दैट अफेक्ट्स द एंटायर कंट्री, बराबर है। और मार्केट रिस्क को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है। इसको आप क्या बोलते हो, सिस्टमेटिक रिस्क बोलते हो। क्या बोलते हैं, सिस्टमेटिक रिस्क। और मार्केट रिस्क होना है तो इन्वेस्टर्स अपना मनी लूज करता ही है यार, क्या करेगा, मार्केट डाउन है, मार्केट रिस्क है, रिस्क दैट अफेक्ट्स द एंटायर कंट्री। So, systematic risk cannot be controlled. Like अभी interest rate decrease कर दिया central bank ने, तो भाई interest rate decrease कर दिया, उसकी वजह से जो भी risk होगा, market risk होगा, वो सबको face करना पड़ेगा, right है, मालूम पड़ा। Whereas unsystematic risk को control कर सकते हो, वो company के management के ऊपर depend करता है, company management decision related risk can be controlled by taking proper decision. तो unsystematic risk की बात तो कर नहीं रहे हम लोग इधर, market risk की बात कर रहे हैं, but एक सिंपल पॉइंट दिया मैंने, अनसिस्टमेटिक रिस्क को आप कंट्रोल कर सकते हो मैनेजमेंट प्रॉपर एंड केयरफुल एनालिसिस, बराबर है, अपना करके क्या कर सकता है, अनसिस्टमेटिक रिस्क को कंट्रोल कर सकता है। अनसिस्टमेटिक रिस्क में एक एग्जांपल दिया मैंने, जैसे लाइक स्ट्राइक कॉज्ड बाय द वर्कर्स ऑफ अ सीमेंट इंडस्ट्री, तो इसको मैनेजमेंट अपना प्रॉपर केयरफुल एनालिसिस करके पॉलिसी बना के इसको कंट्रोल कर सकता है, बट मार्केट रिस्क कैन नॉट बी कंट्रोल्ड, राइट है। इट्स अ सिस्टमेटिक रिस्क, द रिस्क, ये जो रिस्क है वो अफेक्ट करता है एंटायर कंट्री और अ पर्टिकुलर रीजन और अ सर्टेन इंडस्ट्री, सो मार्केट रिस्क कैन नॉट बी कंट्रोल्ड। तो ये भी एक रिस्क हो गया आपका जो इन्वेस्टमेंट पे अफेक्ट कर सकता है। फिर क्या बोलते हैं बेटा, इन्फ्लेशन रिस्क। क्या बोल रहे बेटा,
इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन तो पता ही है बेटा सबको, इन्फ्लेशन रेस, एंड इन्फ्लेशन इज अ सिचुएशन व्हेन प्राइस राइज, और इन्फ्लेशन मिनिमाइजेज अ कंट्रीज करेंसी प्राइजेस इन द इंटरनेशनल मार्केट. प्राइस राइज हो रहा है और इन्फ्लेशन की वजह से अपने कंट्री का करेंसी प्राइस वो इंटरनेशनल मार्केट में कम हो जाता है, विच इन टर्न अफेक्ट्स द वैल्यू ऑफ एन इन्वेस्टमेंट, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स के वैल्यू पे भी इफेक्ट होता है, समझा. और बेटा इन्फ्लेशन क्या करता है, इन्वेस्टर के परचेसिंग पावर को भी अफेक्ट करेगा ना. प्राइस राइज हो गया तो इन्वेस्टर का परचेसिंग पावर भी अफेक्ट होता है, बराबर है, जिसकी वजह से उसका इन्वेस्टमेंट डिसीजन एट अ ग्रेटर रिस्क होगा, इन्वेस्टमेंट एट अ ग्रेटर रिस्क होगा, बराबर है. तो इन्फ्लेशन भी आपका क्या है बेटा, इन्वेस्टमेंट को अफेक्ट करता है. प्राइस बढ़ रहा है ना यार, बराबर है, तो वैल्यू ऑफ एन इन्वेस्टमेंट पे अफेक्ट होना ही है. उसमें भी इन्फ्लेशन की वजह से इट मिनिमाइजेस अ कंट्रीज करेंसी, अपना जो रुपी है बराबर है उसका जो वैल्यू है बराबर है, प्राइसेस है वो कम हो जाएगा इन द इंटरनेशनल मार्केट, और जो अफेक्ट करेगा अपने वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट को. सो दैट इज व्हाट इन्फ्लेशन रिस्क. और आप क्या बोल सकते हो, एक पॉलिटिकल रिस्क. पॉलिटिकल रिस्क तो भाई ये तो आप लोगों ने काफी अच्छे से सुना होगा, पॉलिटिकल रिस्क का तो बात ही नहीं करना है, बट कर लो भाई. पॉलिटिकल रिस्क में क्या है, इट रेफर्स टू द रिस्क व्हेन देयर इज अ पॉलिटिकल चेंज. पॉलिटिकल चेंजेस हो गया और चेंज इन इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज बाय गवर्नमेंट. देखो पॉलिटिकल चेंज हुआ तो पॉलिटिकल रिस्क में अभी पहले की गवर्नमेंट ने क्या बनाया, दूसरे गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, बराबर है, उसमें क्या डिसीजन चेंज कर दिया, उसकी वजह से भी हो सकता है इन्वेस्टमेंट पर डिसीजन. अब पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल डिसीजन में अगर एक भी ऐसा कुछ डिसीजन आ जाता है, बराबर है, मान पड़ा नेगेटिव डिसीजन हो गया या फिर ऐसा हो गया जो किसी सर्टेन इंडस्ट्री को अफेक्ट कर रहा है, तो उसकी वजह से बहुत क्या होता है, मार्केट डाउन हो जाता है, राइट है कि नहीं. सो इट रेफर्स टू द रिस्क व्हेन देयर इज अ पॉलिटिकल चेंज और चेंज इन इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज बाय गवर्नमेंट. गवर्नमेंट ने कुछ इन्वेस्टमेंट पॉलिसी चेंज कर दी जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है. और एनी पॉलिटिकल डिसीजन जैसे गवर्नमेंट ने टैक्स रेट बढ़ा दिया, समझो गवर्नमेंट ने टैक्स रेट बढ़ा दिया तो फिर वो अफेक्ट करेगा ही ना बेटा, मालूम पड़ा, तो इससे इन्वेस्टर्स अफेक्ट होते हैं, उनके इन्वेस्टमेंट पे भी अफेक्ट, उसके इन्वेस्टमेंट पे भी क्या होता है बेटा, इम्पैक्ट पड़ता है, राइट, विच इम्पैक्ट बिजनेसेस, जो फाइनली क्या इम्पैक्ट, किसको इम्पैक्ट करता है, बिजनेस को, अल्टीमेटली अफेक्ट्स कंट्रीज इकोनॉमी, कंट्री इकोनॉमी को भी अफेक्ट करेगा, फर्दर अफेक्टिंग इन्वेस्टमेंट्स आल्सो. सो पॉलिटिकल रिस्क भी हो सकता है अगर व्हेन देयर इज अ पॉलिटिकल चेंजेस और चेंज इन इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज बाय गवर्नमेंट और एनी पॉलिटिकल डिसीजन, उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, विच इम्पैक्ट बिजनेसेस, अल्टीमेटली अफेक्ट्स कंट्री की इकोनॉमी को भी अफेक्ट कर सकता है और फर्दर अफेक्टिंग इन्वेस्टमेंट, ठीक है, हो सकता है पॉलिटिकल रिस्क. बट गवर्नमेंट का डिसीजन अगर अच्छा है, प्रॉपर है, तो फिर सवाल ही नहीं उठता, तो पॉलिटिकल रिस्क होगा भी नहीं, उसका एडवांटेज होगा बल्कि, ठीक है, उससे अपना इकोनॉमी बढ़ेगा, बिजनेस को और अच्छा पॉजिटिव क्या होगा, पॉजिटिव रिस्पॉन्स आएगा और अपना इन्वेस्टमेंट्स और क्रिएट होगा, ठीक है, मालूम पड़ा कि नहीं. सो दीज ऑल आर द रिस्क जो आपको रिवाइज रखना है बेटा, अच्छे से इसको रिवाइज करके रखना. ऑल द बेस्ट एवरीवन, अच्छे से पढ़ के रखना सारे जितने भी है टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट रिस्क और आपका आर स्क्वायर्ड, ओके.